हाँ जी सारण सत श्री अकाल। अज मैं इस वीडियो दे विच कविता भाग दे विचों आधुनिक कवियां बारे जिहड़े कि इंपोर्टेंट सिलेक्टेड जिहड़े कि एमसीक्यूज़ लैके आई हां, तो ये वाले एमसीक्यूज़ जिहड़े कि मास्टर केडर पंजाबी UGC नैट पंजाबी ते TGT पंजाबी एंड अदर एग्जाम जिन्हां दे विच भी पंजाबी साहित्य दे विचों क्वेश्चनस आउंदे ने उन्हां लई बहुत ही यूजफुल यह वीडियो है। तो अगर तुहानू जिहड़े कि इस वीडियो दे विच जो मैं तुहानू एमसीक्यूज़ करवाऊंगी ਉਹ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਲੇਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਸਟਰ ਗਾਰਡਰ ਦੀ ਪਲੇਲਿਸਟ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕਿ MCQs ਰਿਲੇਟਡ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ ਫਸਟ ਹੈ, ਪਿਤਾ ਜੇ ਧੀ ਦਾ ਰੂਪ ਹੰਢਾਵੇ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲਾਜ ਨਾ ਆਵੇ। 17 ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕਿਸ ਰਚਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਣਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਫਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਅੰਨਦਾਤਾ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਲਾਜਵੰਤੀ, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਲੂਣਾ ਅਤੇ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਦਰਦਮੰਦਾਂ ਦੀ ਆਹੀ। ਹਾਂਜੀ ਫਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਨਸਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚ ਲਓ ਕਿ ਕੀ ਹੋਊਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਇਸ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕਰੈਕਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਲੂਣਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ 17 ਨੇ ਇਹ ਲੂਣਾ ਰਚਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਲੀ ਰਚਨਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸ਼ਿਵ ਕੁਮਾਰ ਬਟਾਲਵੀ ਦੀ। ਇਹ ਰਚਨਾ ਲੂਣਾ ਸ਼ਿਵ ਕੁਮਾਰ ਬਟਾਲਵੀ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਹ ਮਹਾਂਕਾਵਾ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਹਰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜੋ ਆਨਸਰ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੀ ਜੋ ਵੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ, ਹੱਥ ਜੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਜੋੜਨ ਲਈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਇਹ ਗਿੱਚੀਆਂ ਮਰੋੜਨ ਲਈ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ 17 ਦੱਸਣੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸ ਕਵੀ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਹੱਥ ਜੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਜੋੜਨ ਲਈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਇਹ ਗਿੱਚੀਆਂ ਮਰੋੜਨ ਲਈ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਜਗਤਾਰ ਦਾ ਜਾਂ ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਦਾ ਜਾਂ ਸ਼ਿਵ ਕੁਮਾਰ ਬਟਾਲਵੀ ਦੇ ਜਾਂ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਪਾਸ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਹ 17 ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ 17 ਨੇ ਇਸਦਾ ਰਾਈਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਪਾਸ਼ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਹ 17 ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ 17 ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉੜਦੇ ਵਾਜਾਂ ਮਗਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕਾਵਿ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਕਵਿਤਾ ਦਾ ਆਰੰਭ ਕਿਸਨੇ ਕੀਤਾ, ਛੰਦ ਮੁਕਤ ਕਵਿਤਾ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਰੰਭ ਕਿਸਨੇ ਕੀਤਾ। ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਧਨੀ ਰਾਮ ਚਾਤ੍ਰਿਕ, ਬੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ, ਸੀ ਆ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਸ਼ਿਵ ਕੁਮਾਰ ਬਟਾਲਵੀ। ਹਾਂਜੀ ਇਸਦਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਰਾਈਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 4, ਕਿਸ ਕਵੀ ਦੀਆਂ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਉਰਦੂ ਦਾ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਰਿਹਾ। ਹਾਂਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਹੈ ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਦੀਵਾਨ ਸਿੰਘ ਕਾਲੇ ਪਾਣੀ, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਵਿਧਾਤਾ ਸਿੰਘ ਤੀਰ ਅਤੇ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਬਾਬਾ ਬਲਵੰਤ। ਹਾਂਜੀ ਇਸਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਰਾਈਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਬਾਬਾ ਬਲਵੰਤ। ਬਾਬਾ ਬਲਵੰਤ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪ੍ਰਗਤੀਵਾਦੀ ਕਵੀ ਹੋਇਆ ਇਹ, ਅਤੇ ਇਹਦੀਆਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਰਦੂ ਦਾ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਰਿਹਾ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 5, ਨੰਦ ਲਾਲ ਨੂਰਪੁਰੀ ਕਿਸ ਦੌਰ ਦਾ ਕਵੀ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ ਨੰਦ ਲਾਲ ਨੂਰਪੁਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸ ਦੌਰ ਦਾ ਕਵੀ ਸੀ, ਪਹਿਲੇ ਦਾ, ਦੂਜੇ ਦਾ, ਤੀਜੇ ਦਾ ਜਾਂ ਚੌਥੇ ਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਇਸਦਾ ਰਾਈਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਨੂਰਪੁਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਦੂਜੇ ਦੌਰ ਦਾ ਕਵੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਨੰਦ ਲਾਲ ਨੂਰਪੁਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਹੈਗਾ 1906 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1966 ਤੱਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸਦਾ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਨੰਦ ਲਾਲ ਨੂਰਪੁਰੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਰਚਨਾ ਸੀ, ਪਹਿਲੀ ਰਚਨਾ ਸੀ ਉਸਦੀ ਨੂਰਪੁਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਪੀ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 6, ਕਿਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਚ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਾਹਿਤਕ ਵਿਧਾ ਦੱਸਣੀ ਕਿ ਕੀ ਹੈ, ਕਿ ਇਹ ਕਾਵਿ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਆ ਜਾਂ ਗਜ਼ਲ ਹੈ ਜਾਂ ਵਾਰਤਕ ਆ ਜਾਂ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਇਸਦਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਰਾਈਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਇਹ ਵਾਰਤਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਰਚਨਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬਾਬਾ ਬਲਵੰਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਹ ਰਚਨਾ ਕਿਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਚ, ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਬਲਵੰਤ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜਨਮ ਹੋਇਆ 1915 ਨੂੰ ਪਿੰਡ ਨੇਸਟਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਆ ਬਾਬਾ ਬਲਵੰਤ ਦਾ 1915 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1972 ਤੱਕ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 7, ਵਿਰਖ ਅਰਜ ਕਰੇ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਨ ਵਰਾ। ਹਾਂਜੀ ਵਿਰਖ ਅਰਜ ਕਰੇ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਨ ਵਰਾ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਨ ਵਰਾ ਕਦੋਂ, 1993, 1991, 1992 ਜਾਂ 1994।
हाँ जी, इसका प्रकाशन बड़ा हैगा, इसका राइट ऑप्शन आ ए ऑप्शन 1993। तो विरख अर्ज करिया जड़े कि यह हैगा काव्य संग्रह सुरजीत पात्र का, सुरजीत पात्र का जिहड़ी कि यह काव्य संग्रह है। तो इस काव्य संग्रह के सुरजीत पात्र ने जिहड़ी कि पंजाब संकट नाल संबंधित जिहड़ी कि कवितावां ने, तो इहदा प्रकाशन वरा 1993। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 8, देश वंड तो बाद अमृता प्रीतम का पहला काव्य संग्रह। हाँ जी, इन्हां दे विचों चुनना है, ये चारों ही जिहड़े कि काव्य संग्रह अमृता प्रीतम के ने। कई बार क्वेश्चन एवें भी आ सकता है कि इन्हां चारां दे विचों कोई भी आ सकता है कि यह काव्य संग्रह किसदा, तां यह अमृता प्रीतम का ने। तो इन्हां दे विचों दसना है कि देश की वंड होने तो बाद जिहड़े कि अमृता प्रीतम का सब तो पहला जिहड़े किहड़ा काव्य संग्रह सी। हाँ जी, ऑप्शन ए मैं जमा तूं, बी आ ठंडिया किरना, सी आ सुनेहड़े, तो डी आ लम्मिया बाटा। हाँ जी, इन्हां दे विचों जिहड़े कि राइट ऑप्शन हैगा डी ऑप्शन, लंबिया बाटा जिहड़े कि अमृता प्रीतम का देश की वंड तो लिखिया बाद दे विच जिहड़े कि पहला काव्य संग्रह है। तुसीं इहनूं एवें भी जिहड़े कि माइंड दे विच याद रख सकदे हो बाटा, क्योंकि देश की वंड होण दे दौरान जिहड़े कि बहुत सारे जिहड़े कि लोकां नूं इधर तो उधर जाना पिया, पूर्वी पंजाब तो पछम के आना पे, पछमी पंजाब तो जिहड़े कि पूर्व के जाना पिया, तो काफ़ी ज़्यादा जिहड़े कि उन्होंने वाटा तय करनिया पईआं, भी तुसीं इहनूं याद रख सकदे हो। तो इन्हां दे विचों जिहड़े कि पहला काव्य संग्रह भी दस्सिया होया किहड़ा, तो पहला काव्य संग्रह जिहड़े कि अमृता प्रीतम का सब तो पहला हैगा वह हैगा ठंडियां किरना। तो इहदा जिहड़े कि प्रकाशन वरा ठंडियां किरना का 1935 है। ये अमृता प्रीतम का सब तो पहला काव्य संग्रह है। तो देश की वंड तो बाद दे विच पहला काव्य संग्रह हैगा वह आ लम्मिया बाटा। तो अमृता प्रीतम का जिहड़े कि जन्म, इन्हां दा जिहड़े कि जन्म 31 अगस्त 1919 दे विच गुजरांवाला दे विच होया। ते अमृता प्रीतम दा जिहड़े कि जीवन काल है 1919 तो लैके 2005 तक, क्योंकि कई बार जिहड़े कि क्वेश्चन एवें भी पुछया जांदा है जां पुछया जा सकदा है कि इन्नो तो इन्ने तक दा जिहड़े कि जीवन काल किस कवि दा, तां इह भी जिहड़े कि याद रखना पैणा। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 9, ऊषा बंदरगाह जहाजरान उठा वाले कवितावां किस काव्य संग्रह के अधीन हैं। हाँ जी, ये दसने ने कि किस काव्य संग्रह के अधीन ने, ज्वालामुखी, महानाच, सुगंध समीर, बंदरगाह। हाँ जी, इसका जिहड़े कि राइट ऑप्शन हैगा डी ऑप्शन है बंदरगाह। ये जिहड़ी कि सारिया कवितावां यह बंदरगाह काव्य संग्रह के अधीन ने, तो बंदरगाह काव्य संग्रह का जिहड़ी कि प्रकाशन वरा हैगा 1951। तो ये सारे ही जिहड़े कि काव्य संग्रह हैगे ने यह बावा बलवंत दे, क्योंकि कई बार क्वेश्चन एवें भी आ जाता है कि ज्वालामुखी किसदा, महानाच किसदा, सुगंध समीर किसदा, तो बंदरगाह किसदा, किहड़े कवि दा जिहड़ी कि काव्य संग्रह है। तो यह काव्य संग्रह हैगे ने बावा बलवंत दे। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन नंबर 10, गूंगे गीत अनयाले तीर काव्य संग्रह हैं। हाँ जी, ये दसने ने कि किस दिन यह काव्य संग्रह। हाँ जी, ए वाले जिहड़े कि काव्य संग्रह, ऑप्शन ए दे विच हीरा सिंह दर्द, बी दे विच चरण सिंह शहीद, सी ऑप्शन दे विच प्रीतम सिंह सफीर, ते डी ऑप्शन दे विच हैगा विधाता सिंह तीर। हाँ जी, इसका राइट ऑप्शन हैगा डी ऑप्शन विधाता सिंह तीर। ये जिहड़े कि काव्य संग्रह है विधाता सिंह तीर दे काव्य संग्रह ने। तो जिहड़े कि गूंगे गीत काव्य संग्रह, इसका जिहड़े कि प्रकाशन वरा हैगा 1944, तो अनयाले तीर का जिहड़े कि प्रकाशन वरा हैगा 1930। तो जिहड़े कि विधाता सिंह तीर का जिहड़े कि जन्म होया 1901 दे विच, विधाता सिंह तीर का जन्म 1901 दे विच जिला रावलपिंडी दे विच जिहड़े कि पिंड कंगरोट दे विच होया। तो इन्हां दा जीवन काल 1901 तो लैके 1973 तक। सॉरी, मैं वीडियो जिहड़ी कि काफ़ी लंबी लै जानी हाँ, पर मैनूं ऐ हुंदा वी जो क्वेश्चन करवाए जा रहे उन्हूं पूरे डिटेल दे विच करवाया जाए, क्योंकि जदों आपां क्वेश्चन लर्न करदे हाँ तां आपां नूं क्वेश्चन दे नाल रिलेटड बहुत सारे अपने माइंड दे विच आउंदे ने कि इह किसदा है, कदों लिखिया गया, तां मैं सोचदी हाँ कि उह सारे क्वेश्चनां दा जिहड़े कि सानूं इक ही थां ते जिहड़े कि आंसर मिल जाए। इस कोशिश नूं लै के जिहड़े कि मैं वीडियो मेरे तों लंबी हो जाती है, सॉरी। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 11, तुर्की बाणी दी साहित्यक विधा है। हाँ जी, ये दसना है कि तुर्की बाणी दी साहित्यक विधा की है।
हाँ जी, ये जिहड़े कि हैगा तुरकी बाणी, यह है जिहड़ी कि इसकी साहित्यक विधा हैगी आ वारतक। तुरकी बाणी जिहड़ी कि वारतक है, तो यह वारतक जिहड़ी कि रचना प्रीतम सिंह सफीर की है। तो प्रीतम सिंह सफीर का जिहड़े कि जीवन काल हैगा 1916 तो लैके 1999 तक। तो जिहड़े कि गूंगे गीत आ, यह रचना जिहड़ी कि विधाता सिंह तीर की है। तो यह गूंगे गीत आ जिहड़े कि विधाता सिंह तीर का प्रसिद्ध काव्य संग्रह आ, प्रसिद्ध कविता। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन नंबर 12, नूरपुरी दे रचनावां, नंद लाल नूरपुरी दियां रचनावां किहड़े पत्र दे विच छपदियां सन। हाँ जी, किस पत्र दे विच छपदियां रहियां ने नंद लाल नूरपुरी दियां कवितावां? ए ऑप्शन है नागमणी, बी ऑप्शन है गर्जदी प्रभात, सी ऑप्शन है खालसा समाचार, ते डी ऑप्शन है जिहड़े कि फुलवाड़ी। हाँ जी, इसका जिहड़े कि राइट ऑप्शन हैगा डी ऑप्शन है फुलवाड़ी। नंद लाल नूरपुरी दे जिहड़े कि रचनावां फुलवाड़ी पत्र दे विच छपदियां रहियां ने। तो यह जिहड़े कि पत्र हीरा सिंह दर्द ने जिहड़े कि यह चलाया सी फुलवाड़ी दी। तो यह दा जिहड़े कि यह पत्र सी यह मासिक सी। बाकी मैं बहुत जल्द जिहड़ी कि एक वीडियो लैके आऊँगी जिस दे विच सारे कवियां ने जिन्हां ने भी जिहड़े कि पत्र जिहड़े कि प्रकाशित किए ने, तो वह सारे एक चार्ट के थ्रू करवाऊँगी मैं भी कदों जिहड़े कि उहदा प्रकाशन वरा सी, ते की वह जिहड़े कि महीनावार सी जां हफ्तावारी सी, सारी डिटेल च करवाऊँगी। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 13, प्रोफेसर पूरन सिंह का पहला काव्य संग्रह। हाँ जी, इन्हां दे विचों दसना कि प्रोफेसर पूरन सिंह का जिहड़ा कि पहला काव्य संग्रह किहड़ा हैगा, तां वह जिहड़ा कि हैगा इन्हां दे विचों उहदा राइट ऑप्शन हैगा सी ऑप्शन खुले मैदान। खुले मैदान है जिहड़े कि प्रोफेसर पूरन सिंह का पहला काव्य संग्रह आ, ते इहदा प्रकाशन वरा 1922। ते प्रोफेसर पूरन सिंह का जिहड़े कि मरण तो बाद जिहड़े कि काव्य संग्रह प्रकाशित होया वह हैगा खुले आसमानी रंग। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 14, सूफी खाना काव्य संग्रह है। हाँ जी, ये दसना है कि किसका किस कवि का है, हीरा सिंह दर्द का, बाबा बलवंत का, धनी राम चात्रिक का, या प्रोफेसर पूरन सिंह का? हाँ जी, इन्हां दे विचों इसका राइट ऑप्शन हैगा सी ऑप्शन धनी राम चात्रिक का जिहड़े कि यह काव्य संग्रह हैगा सूफी खाना। तो सूफी खाना काव्य संग्रह का जिहड़े कि प्रकाशन वरा हैगा 1950। तो यह धनी राम चात्रिक का जिहड़े कि काव्य संग्रह है आखिरी काव्य संग्रह सी। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 15, माणी माणी तू सोहणिया, पीली पीली खिली सरों दियां पैलियां, माणी तू खिड़के अपनी बसंत सारी। हाँ जी, ये दसने कि सत्रां किस दियां ने, धनी राम चात्रिक दियां, भाई वीर सिंह दियां, प्रोफेसर मोहन सिंह दियां, जां प्रोफेसर पूरन सिंह दियां? हाँ जी, इसका जिहड़ा कि राइट ऑप्शन हैगा ये डी ऑप्शन है, ये प्रोफेसर पूरन सिंह ने जिहड़े कि सत्रां ने, ते यह सत्रां लईयां गईयां ने कविता देश नूं असीस साडी गरीबां दी। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 16, जम्मे हाँ पंजाब विच मरांगे पंजाब वि पंजाब विच चाहुंदे हाँ उन्नति पंजाबी मात बोली दी। हाँ जी, ये सत्रां दसणियां ने कि किस दियां ने, धनी राम चात्रिक दियां, फिरोजदीन शरफ दियां, चरण सिंह शहीद दियां, प्रोफेसर पूरन सिंह दियां? हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 16 का जिहड़ा कि राइट ऑप्शन हैगा थर्ड ऑप्शन आ चरण सिंह शहीद। तो चरण सिंह शहीद है जिहड़े कि पहले दौर का कवि होया, तो इसका जिहड़े कि जीवन काल है 1891 तो लैके 1935 तक। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन नंबर 17, बाबा बलवंत की पहली पुस्तक शेरे हिंद किस बारे सी? हाँ जी, बाबा बलवंत की जिहड़ी कि पहली पुस्तक सी शेरे हिंद, तो यह उर्दू दे विच जिहड़ी कि यह छपी सी, उर्दू दे विच सी यह रचना, तो इसनों जिहड़े कि अंग्रेजी सरकार ने जब्त कर लिया सी। तो यह दसना है कि यह पुस्तक जिहड़ी कि किस बारे सी,
शहीद ऊधम सिंह बारे से, शहीद भगत सिंह बारे से, जां महात्मा गांधी बारे से, जां इन्हां दे विच्चों कोई ऑप्शन नहीं हैगा राइट इज़ द आंसर। हाँ जी, यह इसका जिहड़ा कि राइट आंसर हैगा बी ऑप्शन है, शहीद भगत सिंह बारे से यही। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 18, टुट जावन कैदा हदबंदियां, बंड रहे ना कहानी, हर एक बंदा शाह दुनिया का, हर एक तीमी राणी। हाँ जी, ये 17 दसनी ने कि किस दिया ने। हाँ जी, ये आंसर है जिहड़े कि इसका डी ऑप्शन आ, प्रीतम सिंह सफीर, प्रीतम सिंह सफीर दे जिहड़े कि यह 17 ने। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 19, सीटी मारी चोर तो पुछ के पहरेदार ने, दोहां नूं ही रख्या है वड्डी सरकार ने। हाँ जी, ये 17 दसनी ने कि किस कवि दियां ने, पाश दियां ने, जगतार दियां ने, सुरजीत पात्र दियां ने, जां बाबा बलवंत दियां ने। हाँ जी, इसका राइट ऑप्शन हैगा सी ऑप्शन है, सुरजीत पात्र। ये सुरजीत पात्र दे जिहड़े कि 17 ने, ते सुरजीत पात्र जिहड़े कि तीजे दौर दा कवि होया, ते इसका जिहड़े कि सुरजीत पात्र दा जन्म है 14 जनवरी 1945 नूं पत्तड़ पिंड पत्तड़ां दे विच, जिला कपूरथला दे विच होया, ते तीजे दौर दे कवि ने ये सुरजीत पात्र। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 20, वे मैं की आखां तेरे देश नूं, जिथे वर्जित नवी विचार, जिथे बहम पढ़ांदे इलम नूं, रब वेचण ठेकेदार। हाँ जी, ये 17 दसने कि किस दियां ने, जगतार दियां ने, जां सुरजीत पात्र दियां ने, जां पाशी दियां ने, जां अमृता प्रीतम दियां ने। हाँ जी, इसका जिहड़ा कि राइट ऑप्शन हैगा डी ऑप्शन, अमृता प्रीतम दियां ने। हाँ जी, अगर तुहानू जिहड़े कि वीडियो दे विच जो मैं तुहानू दस रही हाँ अगर वधिया लग्या तां वीडियो नू लाइक ते शेयर जरूर करना, ते चैनल नू सबसक्राइब कर लेना। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 21, सीने खिच जिन्हां ने खाधी ओह आराम नाल नहीं बहिंदे। ये 17 दसनी ने कि किस दियां ने। हाँ जी, इसका जिहड़ा कि राइट ऑप्शन हैगा सी ऑप्शन, भाई वीर सिंह। ये 17 जिहड़े कि भाई वीर सिंह दियां ने, ते भाई वीर सिंह दा जिहड़े कि जीवन काल 1872 तो लैके 1957 तक, ते भाई वीर सिंह दी जिहड़ी कि पहली रचना ननान भरजाई आ, ते जिस दा प्रकाशन वरा 1900 आ, पहली रचना ननान भरजाई। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन नंबर 22, पंजाबी दा कीट्स किस कवि नूं कहा गया है। हाँ जी, ऑप्शन ए दे विच सुरजीत पात्र, बी दे विच जगतार, सी दे विच शिव कुमार बटालवी, ते डी दे विच पाश। हाँ जी, इसका जिहड़ा कि राइट ऑप्शन हैगा सी ऑप्शन आ, शिव कुमार बटालवी। ते शिव कुमार बटालवी दा जिहड़े कि इन्हां दा जीवन काल 1937 तो लैके 1973 तक, ते शिव कुमार बटालवी जिहड़े कि तीजे दौर दा कवि है, ते शिव कुमार बटालवी का जिहड़े कि जन्म 8 अक्टूबर 1937 होया। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 23, हुण चिड़ी चुके ना हुण पांदी, तुरे मूँह झाखरे, हीर दे पंजाब नूं किस दी नज़र खा गई। हाँ जी, ये 17 दसनिया ने कि यह किस दियां ने, सुरजीत पात्र दियां, जगतार दियां, पाश दियां, जां शिव कुमार बटालवी दियां। हाँ जी, इसका राइट ऑप्शन हैगा बी ऑप्शन आ, ये सुरजीत ये जिहड़े कि जगतार दी जिहड़ी कि गज़ल है, ये डॉक्टर जगतार दी, ते इन्हां दा जिहड़े कि जगतार दा जीवन काल 1935 तो लैके 2010 तक है, ते डॉक्टर जगतार आ जिहड़े कि तीजे दौर दे कवि होए ने, ते इन्हां दा जन्म जिला जलंधर दे विच पिंड राज गुमाल दे विच होया सी, ते ये गज़ल है, गज़ल दे विचों 17 ने। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 24, सब तो खतरनाक ओह अख हुंदी, जो सब कुछ देखदी होई ठंड जख हुंदी। हाँ जी, ये 17 दसनी ने कि किस दियां ने, SS मीशा दियां, जगतार दियां, पाश दियां, जां सुरजीत पात्र दियां। हाँ जी, इसका राइट ऑप्शन हैगा सी ऑप्शन है, यह 17 जिहड़े कि अवतार सिंह पाश दियां ने, ते अवतार सिंह पाश दा जिहड़े कि जीवन काल 1950 तो लैके 1988 तक है, ते अवतार सिंह पाश जिहड़े कि तीजे दौर दे कवि होए ने। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 25, अर्शी किंगरे काव्य संग्रह दसना कि किसदा है अर्शी किंगरे। हाँ जी, इसका जिहड़े कि राइट ऑप्शन हैगा
सी ऑप्शन है चरण सिंह शहीद। आरशी किंगरे जिहड़ी कि चरण सिंह शहीद का काव्य संग्रह है, तो इसका प्रकाशन बरा 1935। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 26 अधूरा आदमी काव्य संग्रह है, हाँ जी ये दसना है कि किसदा। हाँ जी इसका राइट ऑप्शन हैगा बी ऑप्शन जगतार का, है डॉक्टर जगतार का है जिहड़े कि अधूरा आदमी काव्य संग्रह है, तो इसका अधूरा आदमी जिहड़े कि प्रकाशन वरा हैगा 1967। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 27 मैनू विदा करो काव्य संग्रह का प्रकाशन वरा दसना है कि है। हाँ जी इसका जिहड़े कि राइट ऑप्शन हैगा डी ऑप्शन है 1963 जिहड़े कि शिव कुमार बटालवी का यह काव्य संग्रह मैनू विदा करो तो प्रकाशन वरा है। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 28 मौजी पत्र सी, हाँ जी ये दसना है कि यह साप्ताहिक सी जां मासिक सी जां रोजाना सी जां त्रैमासिक सी। हाँ जी ए सी जिहड़े कि इसका राइट ऑप्शन हैगा ए साप्ताहिक हफ्तावारी जिहड़े कि यह पत्र सी, तो इस दी जिहड़े कि शुरुआत आ चरण सिंह शहीद ने की 1926 दे विच। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 29 पैसे की कमी होने करके चरण सिंह शहीद को किहड़ा पत्र जिहड़े कि बंद करना पिया। हाँ जी ओ वाला पत्र हैगा इसका इन चार ऑप्शन दे विचों सी ऑप्शन हंस, इस पत्र को जिहड़े कि बंद करना पिया। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 30 केसर क्यारी काव्य संग्रह का प्रकाशन वरा दसना है भी यह जिहड़े कि कदों प्रकाशित होया, तो केसर क्यारी जिहड़े कि काव्य संग्रह हैगा यह धनी राम चात्रिक का काव्य संग्रह आ, तो इन्हां दे विचों चुनना है कि इसका राइट ऑप्शन की है, तो इसका राइट ऑप्शन इन्हां दे विचों डी ऑप्शन है इन्हां विचों कोई नहीं क्योंकि केसर क्यारी का प्रकाशन वरा हैगा 1940 तो यह धनी राम चात्रिक का, तो धनी राम चात्रिक में जिहड़े कि फर्शां दा कवि कहा गया। थैंक्स।